क्या बनाना खाने से आपको जुकाम होगा और क्या इलायची बनाना इज द बेस्ट बनाना? वॉच दिस वीडियो टू द एंड एंड यू नो एवरीथिंग अबाउट इट। बनाना इज वन ऑफ द मोस्ट वाइडली अवेलेबल एंड अ चीप फ्रूट, बट बनाना से एसोसिएटेड एक मिथ ऐसा है कि बनाना खाने से आपको कोल्ड हो सकता है दिस केम फ्रॉम द फैक्ट दैट बनाना का स्ट्रक्चर थोड़ा सॉफ्ट रहता है, बट साइंटिफिकली स्पीकिंग यू हैव एब्सोल्युटली नथिंग टू वरी इफ यू हैव अ बनाना। इनफैक्ट बनाना काफी न्यूट्रिएंट रिच होता है। बनाना से आपको पोटेशियम, मैग्नीशियम, फाइबर, विटामिन B6 और बहुत सारे अच्छे न्यूट्रिएंट्स मिलते हैं। देयर इज एब्सोल्युटली नो इशू विद द बनाना। एंड कमिंग टू द सेकंड क्वेश्चन, कौन सा वाला बनाना सबसे बेस्ट होता है? यू विल गेट बनाना इन ऑल साइजेस एंड शेप्स। इलायची बनाना, रेड बनाना, येलो बनाना, लॉन्ग, शॉर्ट, काफी डिफरेंट साइजेस और शेप्स में बनाना मिलता है। यू कैन जस्ट पिक अप द बनाना दैट यू लाइक। ऑल बनानाज आर क्रिएटेड इक्वल और सब बनानाज में आपको ऑलमोस्ट इक्वल टाइप ऑफ न्यूट्रिएंट्स मिलते हैं। सो डोंट वरी, गो अहेड एंड एंजॉय योर बनानाज। एंड हमको फॉलो करना मत भूलिए बिकॉज वी शेयर अ लॉट ऑफ फूड रिलेटेड इंटरेस्टिंग कंटेंट। स्टे हेल्दी, स्टे एक्टिव, स्टे फिट।